दोस्तों अभी हम आए हैं कृष्णा नेचर पार्क में। ये एक ऐसी जगह है जो कि सारे बर्ड, एनिमल, फिश ये तो सारे है ही, लेकिन यहाँ की कुछ डिफरेंट बात है कि आप इसको टच करके, हाथ में लेके, फील करके अपना फियर दूर कर सकते हो और एक अलग ही एक्सपीरियंस कर सकते हो। मैं आपको पूरी नेचर पार्क की विजिट करा रहा हूँ। ये है हमारे सूरत के डुमस रोड पे स्थित है।魔界の空でピカピカ渋谷区までも心はプラ笑って走ってドッキドキルンちょっと変なパ